तो ये हम लोग पहुंच गए हाईवे, और थोड़ा सा रास्ता खाली होने देता हूँ मैं थमाता हूँ। यार अभी हम लोग यहाँ हाईवे पे ही है। तो मैंने तो ट्राई किया, बट मैं 143 से ज़्यादा जा नहीं पाया। तो मैंने प्रेम को बोला कि एक बार वो फिर से ट्राई करे, क्योंकि वो लाइट वेट है। तो हो सकता है कि लाइट वेट की वजह से उसको विंड रेजिस्टेंस थोड़ा कम मिले, मे बी, नॉट श्योर। और मैंने उसको कैमरा दे दिया अभी। तो देखते हैं। विंड वो प्रेम एक बार गया हुआ है ट्राई करने के लिए, तो प्रेम कैमरा में रिकॉर्ड कर रहा है। और अगर उससे ज़्यादा कुछ होता है तो मैं वो आप लोगों को दिखाता हूँ आगे वीडियो में। तो यार जैसा कि आप लोगों ने देखा, मैं ट्राई तो कर रहा था कि मैं काफ़ी तेज़ चला पाऊँ, बट इफ़ यू कैन लुक एट द ट्रीज यार, विंड बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा विंड चल रहा है। कैमरा में इतना पता नहीं चलेगा। आप पेड़ों को देखिए, पेड़ सारे कैसे हिल रहे हैं। तो विंड रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा मिल रहा है। और ट्रैफिक बहुत ज़्यादा यार रास्ते पे। आप देख रहे हैं ऐसे बड़े बड़े बसेस हैं, ट्रक्स हैं, गाड़ियाँ हैं इतनी सारी। तो मैं 143 तक पहुंचा पाया। मैं अभी आगे चल के आपको बताता हूँ कल प्रेम कितना तक ले गया था, मैं उससे बात करके आपको बताता हूँ। तो यार हम लोग अभी खड़े हैं हाईवे पे, और मैं और प्रेम हम लोग आए थे बाइक का टॉप स्पीड चेक करने। मैंने आप लोगों को वीडियो में दिखाया भी है। मैं तो ज़्यादा चला नहीं पाया। मैं ऑलमोस्ट 143 144 टच कर पाया, क्योंकि अगर आप देख सकते हैं पीछे पेड़ों को, तो बहुत ज़्यादा विंड है यहाँ पे और ट्रैफिक भी बहुत ज़्यादा है। बट कल प्रेम जब आ रहा था तो उसने टॉप स्पीड टच करने का कोशिश किया था, बट उस समय उसके पास कैमरा नहीं था। प्रेम कितना तक ले गया था तू? मैं ले गया था अप्रॉक्सीमेटली 150 तक गया था। 151 में टच नहीं कर पाया, बट 150 तक स्ट्रेच, मीनिंग 200 मीटर के स्ट्रेच या 150 मीटर के स्ट्रेच में गया। मेरे लिए मतलब गया था। मतलब आज थोड़ा विंड वेलोसिटी ज़्यादा है, तो शायद आज एयर रेसिस्टेंस ज़्यादा है। उस दिन एयर रेसिस्टेंस कम था, तो मेरा 150 तक टच किया था। मतलब मुझे लगता है कि अगर हम लोगों को बहुत बड़ा स्ट्रेच अगर मिले तो हम लोग 154 155 के आसपास तक जा सकते हैं इस बाइक पे। ऑल्दो इट इज़ नॉट रिकमेंडेड। आप 120 125 के स्पीड पे अच्छे से क्रूज़ कर सकते हैं हाईवे पे। उससे आगे ले जाना रिस्की है थोड़ा सा, क्योंकि स्पीड कंट्रोल में नहीं रहता, और ऐसे रोड पे तो बिल्कुल ना जाए। तो अगर आपने वीडियो यहाँ तक देखा और वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।